नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में आप सभी दोस्तों का दिल से स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके आया हूँ एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में। दोस्तों, ये सिरप की आज फुल रिव्यू करके आपको सही जानकारी दूंगा। वीडियो के अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नया विजिट कर रही है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह आपको हिंदी में मेडिसिन रिव्यू इस चैनल में हर दिन देखने को मिलेगी। दोस्तों बात करते हैं एस्कोरिल डी प्लस, इसका जो कंपनी के बारे में। इसको जो प्रोडक्शन करती है गैलमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड, इसको जो प्रोडक्शन करती है, जो कि इंडिया की एक बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों, ये जो सिरप है शुगर फ्री सिरप है। ये किसी भी पेशेंट आराम से खा सकते हैं। जैसे कि आपका घर में किसी डायबिटीज पेशेंट में ये सिरप को आप यूज कर सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों इसका कंपोजिशन की। जैसे कि डेक्स्ट्रोमेथोफोन 10 mg, फिनेलेफराइन 5 mg, क्लोरोफ्रामाइन 2 mg इसमें जो ऐड किया गया है। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इसका लाभ के बारे में। कौन कौन स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं या इसका जो लाभ होती है। जैसे कि आपको किसी तरह की खांसी में इसे आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा खांसी के साथ अगर आपको सर्दी जुकाम रहती है, इस स्थिति में आप इसे यूज कर सकते हैं। अगर आपको खांसी के साथ एलर्जी जैसे समस्या, छींकना या नाक बहना स्थिति में भी इसे आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको खांसी के साथ नाक बहना, गले में दर्द, एलर्जी जैसी समस्या रहती है तो इस स्थिति में आप इसे यूज कर सकते हैं। इसके अलावा मुंह में आपको बदबू की जो समस्या होती है तो इस स्थिति में आप इसे यूज कर सकते हैं। इसका जो मेन लाभ की बात करें, जैसे कि यहाँ पे कंपनी लिखा है ड्राई कफ, यानी कि आपको सूखी खांसी में ये बेहतरीन जो वार करती है। इससे आगे आपको मैं बताऊंगा कि सूखी खांसी में इस जो सिरप को कैसा लेना चाहिए ताकि आपको जो 100% वार्क मिलेगी। इसके अलावा बंदनाक जैसी समस्या में भी यूज कर सकते हैं। जो खुजली, नाक बहना, त्वचा पर चेकित, कफ जैसे समस्या में इसे आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको कफ की समस्या है, इसके साथ आप खांसी हो रही हो, उस स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो सिरप आप ज़्यादातर सूखी खांसी में यूज किया जाता है, क्योंकि इसका स्पेशलिटी जो सूखी खांसी है। दोस्तों, अगर आपको बलगम वाली खांसी हो रही हो तो एस्कोरिल LS जो आती है इसे आप यूज कर सकते हैं। ये थी दोस्तों कुछ ये जो सिरप के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लाभ के बारे में। और बात करें इसका डोज के बारे में तो 18 साल से ऊपर दो एज में आप दिन में 3 बार इसे यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप खाने के बाद 10 ml करके आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। दोस्तों, इसका जो छोटा पैक आता है जो कि बच्चे के लिए बनाए गए हैं। अगर आपको घर में किसी बच्चे की सूखी खांसी हो रही हो तो इसका जूनियर आती है, इसे आप यूज कर सकते हैं। बात करें दोस्तों इसका साइड इफ़ेक्ट्स की। ये जो सिरप की लेने की साइड इफ़ेक्ट्स आपको क्या क्या हो सकती है। जैसे कि आपका शरीर में लाल चक्कित की समस्या देखने को मिलती है। आपको सांस लेने में थोड़ा तकलीफ हो सकती है। जोड़ों की दर्द की समस्या हो सकती है। आपका चेहरे पे सूजन की समस्या हो सकती है। हृदय की समस्या हो सकती है। आपका हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा दो धुंधला दृष्टि समस्या, पेट खराब, भूख कम लगना जैसे समस्या, मतली और उल्टी जैसी समस्या आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा घबराहट, चक्कर आना, पैर दर्द, सिर दर्द, जो तेज दिल धड़कना जैसी समस्या आपको देखने को मिलती है। दोस्तों, इसके अलावा कब्ज की समस्या आपको हो सकती है। मुंह में जो सूखापन जैसी समस्या आपको हो सकती है। तेज त्वचा में जलन की समस्या हो सकती है। पर दोस्तों, ये जो साइड इफेक्ट से 99% चांस कम है आपको होने की। दोस्तों, ये कभी कभार होती है। ये जो सिरप को आराम से आप ले सकते हैं। दोस्तों, आपको और थोड़ा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। जैसे कि आपको ये जो सिरप कौन कौन स्थिति में, मेन स्थिति में लेना चाहिए। अगर आपको खांसी के साथ सर्दी जुकाम रहती है, एलर्जी जैसे समस्या, छींकना आपको रहती है तो स्थिति में इसे आप यूज कर सकते हैं। इसके साथ गले में दर्द हो तो इसे आप यूज कर सकते हैं। और मुंह के बदबू के समस्या में भी इसे आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों, ये मेरा एक्सपीरियंस है। मैं आपको 100% जो इसका जो लाभ की गारंटी देता हूँ।
दोस्तों ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। बात करते हैं दोस्तों एलर्जी में इसे आप किसी तरह यूज करें या सूखी खांसी में इसे आप किसी तरह यूज करें, कैसे यूज करें। जैसे कि आपको अगर सूखी खांसी हो रही हो तो स्थिति में आप इसे जो खाने के बाद पानी कभी मत पीना। अगर आप 10 ml करके खाते हैं, उसके बाद क्या करते हैं लोग जो पानी खा लेते हैं, आप पानी मत पिए, आपका जो इसका रिजल्ट 100% देखने को मिलेगी। बात करते हैं दोस्तों बलगम वाली खांसी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। जैसे कि आपको बलगम वाली खांसी हो रही हो तो आप कब जम जाती हो सीने में या गले में कि कब समस्या आती हो, तो स्थिति में आप कौन सा जो कफ सिरप लेना चाहिए। जैसे कि गलमर कंपनी एक एस्कोरिल एलएस जो सिरप होती है वो जो बेहतरीन वर्क करती है। एस्कोरिल एलएस जो बलगम वाली खांसी के लिए जो बेहतरीन है। इसका जो छोटा पैक है जो कि एस्कोरिल एलएस जूनियर, अगर आपका घर में किसी बच्चे को जो खांसी की प्रॉब्लम हो रही हो बलगम वाली खांसी को, तो स्थिति में आप इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं जैसे कि आपको खांसी हुआ और घरेलू उपाय के बारे में कुछ बात करते हैं। अगर आपको रात में सोने के बाद बहुत सारी ज़्यादा खांसी हो रही हो तो इस स्थिति में आप घर में क्या क्या जो नुस्खे अपना सकती है। जैसे कि अगर आपको सोने के बाद खांसी हो रही हो तो आप जो गुनगुना पानी में नमक डाल के आप 10 से 15 बार जो गड़गड़ाहट जैसे मुंह में रख के कर सकते हैं, ये आपको बहुत ही राहत मिलेगी। इसके अलावा सुबह तुलसी के पत्ते के साथ जो महू होती है, जो शहद होती है, उसे आप जो 1 चम्मच के साथ जो 2 ml जो शहद मिला के खाली पेट खा सकते हैं। दोस्तों ये बच्चे और बड़े जो खा सकते हैं। दोस्तों इसका जो रिजल्ट बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगी। दोस्तों ये जो उपाय है, घरेलू उपाय है, ये 100% वर्क करती है, ये मेरा एक्सपीरियंस है दोस्तों अगर बात करें बच्चे में खांसी की, अगर बच्चे को रात में खांसी होती है तो स्थिति में आप क्या करें। अगर बच्चे को रात में खांसी होती है तो उसे आप जो तकिया होती है उसको जो थोड़ा ऊंचा करके आप गले के जो नीचे दे सकते हैं ताकि आपका बच्चे को जो सांस लेने में कोई तकलीफ ना हो। दोस्तों ये थी कुछ मेरा इन्फॉर्मेशन, मेरा एक्सपीरियंस। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरा जो बेल आइकन प्रेस करें ताकि पहला जो मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों ये थी कुछ इसका इन्फॉर्मेशन। मेरी सलाह से ये जो सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें ताकि आपका एज और वेट के अनुसार डॉक्टर लोग इसका जो मात्रा तय कर सकते हैं। और इसके अलावा इसका जो साथ कई भी अलग सी दवा ऐड हो सकती है, तो मेरे सलाह से अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें, इसके बाद इसे आप यूज करें। जय हिंद, वंदे मातरम।